तो गाइस आप सभी लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आप पहले तो लाइक कीजिए, एक लाइक, ठीक है। तो सब्सक्राइब करना कैसे है मैं बता देता हूँ। इससे सब्सक्राइब कीजिए और यहाँ पर जो बेल आइकन को वो आप ऑल में सिलेक्ट कर दीजिए, ठीक है। तो आप इस तरह के वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाएंगे। तो गाइस आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। तो आज हम इसका पार्ट 3 करने वाले हैं इस रॉक कॉलर को का। तो इसको अब हम खोलेंगे, ठीक है। ये जो मोटर है वो नहीं जुड़ा है, आपको दिखाते हैं। फर्स्ट में मैंने इसको ऑन किया, देख सकते हैं, और इसको भी मैंने ऑन किया तो देख सकते हैं कि कौन वाला मोटर है वो घूमना है, बस पीछे वाला मोटर नहीं है, ठीक है। तो इसी का आज का नाम देखते हैं क्या होगा। ब्रश खराब है या फिर मोटर खराब है, दोनों में एक हो सकता है। देखते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम इसको खोल लेंगे, जल्दी से खोल लेते हैं। तो गाइस देख सकते हैं खुल चुका है। इसको इसको हम फटाफट से खोल लेते हैं। तो देख सकते हैं तो इसको आप इस तरीके से खोलें। फिर ये जो स्क्रूज है तो हम अब स्क्रूज निकालने में बिजी है। इसको हम फर्स्ट ऑफ ऑल तो निकालेंगे ये सारे स्क्रू। तो खोल लेते हैं। यहाँ पर थोड़ा सा देख सकते हैं गाइस, देख सकते हैं मोटर एकदम सही है। मुझे तो लग रहा है, देखते हैं कितना सही है कितना। तो देख सकते हैं गाइस एकदम कनेक्शन भी सही है। अब है हमारा मकसद इसको क्या है। चलो गाइस इसका तमाम इसको खोल लेते हैं। एक खुल गया है गाइस और खोल लेते हैं गाइस। ये मोटर एकदम सही है, मैंने भी वो ये जंग लग गया है, कोई नहीं। तो ये देख सकते हैं इसका ब्रश का हालत, यही शायद ये प्रॉब्लम कर रहा था। देख सकते हैं ये एक ब्रश जो है छोटा हो गया है घसने के कारण से। इस तरीके से घस रहा है ना, वो घसते हुए वो छोटा हो गया है। और ये जो है इसका एक जो नीचे का ब्रश है वो खराब हो चुका है। तो यही इसका मेन प्रॉब्लम है। तो इसी का ही आज हम रिपेयर करने वाले हैं। और अगली वीडियो में हमने बताया था, जो कि पार्ट 1 में मैंने बताया था कि इसको मैंने किस तरह से ज्वाइन किया है। तो उसको ज़रूर देखना गाइस, आई बटन में लिंक है पार्ट 1 और पार्ट 2 का, ठीक है। ज़रूर से देखना। तो देख सकते हैं यहाँ पर ही है इसका मेन प्रॉब्लम। यहाँ पर तो गाइस देख सकते हैं कि हमने ये जो मोटर को टेस्ट करने के लिए ये जुगाड़ तैयार किया है। तो इसको हम अभी लगा के देखते हैं क्या होता है। फर्स्ट देख सकते हैं ये एकदम न्यू कैप है, देख सकते हैं। हमने एक टॉय कार से इसको खोलकर लगा रहे हैं अभी। तो देख सकते हैं लग गया है। यहाँ पर देख सकते हैं एकदम स्मूथ है। तो इसका कैपेसिटी हम थोड़ा सा ऐसे कर लेते हैं। तो इन दोनों पार्ट्स को हम यहाँ पे तो देख जैसे ही ठिका रहे हैं गाइस, दोनों ये जो मोटर है इतना तेज घूम रहा है, देख सकते हैं। और हम इसको माइनस प्लस उल्टा कर देते हैं, प्लस में माइनस, ये देख सकते हैं उल्टा हो गया। और ये देख सकते हैं एकदम मोटर जो कि है उसका जो केप है एकदम सही है। तो गाइस देख सकते हैं अभी हम इसको डिस्कनेक्ट करेंगे। ये जो 2 वायर सब देख सकते हैं उससे। तो
गाइस देख सकते हैं। तो गाइस देख सकते हैं एक का खुल गया है और एक का भी खुल गया। तो देख सकते हैं कैसा हालत होकर यहाँ पर है। ये एकदम डिस्कनेक्ट नहीं हो रहा है, जो कि रेड वाला है ना। ये देख सकते हैं हो गया है फाइनली। तो इसको यहाँ पर चिपका देंगे सोल्डरिंग से, ठीक है। तो चिपक गया है। अभी हमारा मकसद है कि उसको लगाना। कैप को पहले तो हम वायर से लगाएंगे, वही करेंगे। तो गाइस देख सकते हैं उसकी उखड़ा हुआ जो कैपेसिटर का एक जो पिन है वो उखड़ गया था, इसीलिए हम उसको सोल्डरिंग कर रहे हैं। देख सकते हैं। देख सकते हैं देख सकते हैं गाइस लग चुका है और थोड़ा सा लगाएंगे हम। देख सकते हैं गाइस, ये देख सकते हैं पूरी तरीके से लग चुका है। यहाँ पर देख सकते हैं। तो गाइस देख सकते हैं इसको हम अच्छे से लगा रहे हैं फर्स्ट अपन तो। देख सकते हैं नहीं लगा है। तो गाइस देख सकते हैं ये नहीं लग रहा है, थोड़ा सा टाइम ले सकते। तो गाइस देख सकते हैं इसको हम लगाएंगे। देख सकते हैं गाइस, इसको देख तो लग गया। हमारा जो रेड वाला है ना वो लग गया। रेड वाला हमारा लग चुका है और ग्रीन वाला भी लग चुका है। देख सकते हैं गाइस, ये देख सकते हैं दोनों में। तो अब हम मोटर को लगाएंगे सिंपली कुछ इस तरीके से। तो गाइस देख सकते हैं हमारा मोटर तो सही है, तो आपको दिखा देते हैं ये सही है या फिर नहीं। तो इसको हम थोड़ा सा इस तरीके से कर लेते हैं, इस तरीके से। तो अभी देख सकते हैं, इसको देख सकते हैं ये दोनों टायर बहुत ही तेजी से घूम रहे हैं। देख सकते हैं बहुत ही तेज से घूम रहा है। तो अब हम इसमें इसको ये जो मोटर है उसको हम फिट कर देंगे। तो देख सकते हैं प्लेस कर देंगे अच्छे से। तो गाइस देख सकते हैं वो जो इसका जो ये देखो ये जो ब्लैक कैप है वो गाइस ठीक तरीके से नहीं चल पा रहा है। जब हम इसको फिट करके लगाते हैं तो ये नहीं चल पा रहा है। अगर हम इसको हल्का लगाते हैं तो ये चल पा रहा है। तो इसी के कारण हम इसको फिर से चेंज करेंगे और एक कैप के साथ जो कि यहाँ पर मौजूद है। ये देख सकते हैं ये वाला कैप।
तो गाइस देख सकते हैं हमने एक कैप के साथ रिप्लेस किया है, देख सकते हैं। तो गाइस अभी हम इसको टेस्ट करके देखते हैं कि चल रहा है कि नहीं। देख सकते हैं ये तो चल रहा है, ये देखते हैं। तो गाइस देख सकते हैं, मैं आपको जूम करके थोड़ा सा दिखा देता हूँ। ये देख सकते हैं, देखो अभी नहीं चल रहा है, ठीक है। अभी हम इसको, मैंने जैसे स्विच दबाया रिमोट का तो बहुत अच्छे से घूम रहा है, देख सकते हैं गाइस। तो हम इसको फिट कर देंगे, ठीक है। तो चलो गाइस इसको फिट करते हैं। तो गाइस देख सकते हैं इसको, इन सब पार्ट्स को मैंने फिट कर दिया है जो गियर्स यहाँ पर थे। तो देख सकते हैं देखते हैं ये चल रहा है या फिर नहीं। देख सकते हैं गाइस, लो बैटरी के कारण ये लो स्पीड में चल रहा है, देख सकते हैं बहुत अच्छे से चल रहा है, देख सकते हैं गाइस। तो अभी हम ये जो इसका जो ढक्कन है, ये टेप है, इसको हम लगा देंगे कुछ इस तरीके से। तो हम पहले देख लेते हैं ये सब ठीक यहाँ पर दूसरे थोड़ा सा इस तरीके से बैठ गया है। और एक बार देख लेते चला जाएगा। तो अभी हम इसको घुसाएंगे, तो इसको अभी हम कुछ इस तरीके से ठीक करेंगे। तो देख सकते हैं गाइस, ये जो सब लग चुका है ये वाला। ये वाला लास्ट तो गाइस देख सकते हैं, देख सकते हैं। तो ये जो व्हील है लगा लेते हैं। थोड़ा सा टाइट हो चुका है।